अरे भाई ये क्या हो रहा है हमारे घर में? ये सोफे निकले हुए हैं, ये कौन चढ़ा हुआ है सीढ़ी पे? ओ हो, ये तो जुगाड़ू भाई साहब आए हुए हैं। दरअसल बात ये है, एक कमरे में तो एसी लगवा ली थी, लेकिन दूसरा कमरा चीख चीख कर कह रहा था कि मैं सौतेला थोड़ा ही हूँ। भाई दूसरे कमरे में एसी लगाते तो जेब ढीली हो जाती। बस इसी सौतेलेपन को दूर करने के लिए हमने अपना खुराफाती दिमाग लगाया और करवा डाला ये देसी जुगाड़। बिजली वाले भाई साहब ने ये होल कर कर यहाँ पर ये एडजस्ट फैन लगाया। अब देखना ये है कि हमारा ये जुगाड़ काम आएगा या नहीं। लगे हाथ एसी के लिए एमसीबी और प्रेस में प्लग भी लगवा लिया। ये वो कमरा है जहाँ पे एसी लगी हुई है। एडजस्ट फैन लगने के बाद ये यहाँ से कुछ ऐसा दिख रहा है और दूसरे कमरे में इस तरह से दिख रहा है। थोड़ी देर बाद कमरा थोड़ा ठंडा हुआ। लाइक करे, फॉलो करे, कमेंट करके जरूर बताएं आपको कैसा लगा।